हे गाइस, आज हम मकबांग करने जा रहे हैं अपना पहला। तो हमने सोचा जब पहला कर रहे हैं तो सबसे कॉमन स्ट्रीट फूड रखें जो इंडिया में खाया जाता है। तो सबसे हमारा लाडली चीज़ ये है, ये हमारा पानी के बताशे हैं, ये आलू की टिक्की है, ये वेज स्टीम मोमोज़ हैं, ये फ्रेंच फ्राइज़ है, और ये दोनों चटनी है, एक चटनी है और एक सॉस है, और ये पानी। ऑफ कोर्स खाएंगे इतना सारा तो पानी की तो ज़रूरत पड़ेगी। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम तो खाना हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं खाऊंगा, क्या खाया जाए सबसे पहले? शादी में वैसे यहाँ पे इनको स्टार्टर्स भी कहा जाता है यहाँ पे इंडिया में, तो पानी बताशे सबसे पहले खाते हैं हम लोग। चलिए शुरू करते हैं। पानी बहुत तेज़ है। बहुत टेस्टी है। बहुत टेस्टी था। अब हम ये जा रहे हैं टिक्की खाने, आलू की है। मैंने मीठी दही ज़्यादा बोली थी भैया, सुनने दी है। बुरा लग रहा ना मैं खा रहा हूँ। गाइस, ये वीडियो मेरा दोस्त शूट कर रहा है तो मुझे बहुत बुरा लग रहा है। मैं अकेले खा रहा हूँ और ये देख रहा है, बेचारा वीडियो बना रहा है। सैड।
अब है इन वेज स्टीम मोमोज की बारी। ये देखिए, अच्छे लग रहे हैं देखने में तो। ये इसकी चटनी है, वो हटा लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। इसको सामने रख देते हैं और ये इस पर ट्रांसफ़र कर लिया। ये रेड चटनी है, उनके पास शायद मेयोनीज थी नहीं भैया के पास, वरना मज़ा ही आ जाता। तो इन वेज स्टीम मोमोज से याद आता है, हमारे स्कूल में शुरू हुए थे जब हम 11th में थे मोमोज मिलना। 10 रुपए के 3 मिलते थे, बिल्कुल वैसे ही है। अच्छा, काफ़ी फिलिंग है भाई। स्पाइसी भाई चटनी। तो यार ये भी ख़त्म हो गया। अब हम इसको करते हैं साइड। अब ये फ्राइज़। चटनी बड़ी मिर्च हो गई थी यार साथ। मोमो चटनी के साथ डिप करके खा रहा हूँ। नॉट बैड।
तो गाइस चलिए इस मकबांग को करते हैं आज ख़त्म यहीं पे। बहुत ही टेस्टी खाना था, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा कि मैं किस चीज़ पे करूँ मकबांग, मतलब वेज फूड, नॉन वेज फूड, या जो भी फूड आपको अच्छा लगा हो।